गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, वेरियस पॉइंट थ्योरी वाज आर नॉट एबल टू एक्सप्लेन अबाउट द मैग्नेटिक बिहेवियर एंड द पैरामैग्नेटिक बिहेवियर ऑफ ऑक्सीजन मॉलिक्यूल कैनॉट बी एक्सप्लेन ऑन द बेसिस ऑफ वेरियस पॉइंट अप्रोच. So to overcome the limitations of the response theory, molecular orbital theory was proposed by Hertz and Bacon in 1931. It's based upon LCO principle, linear combination of atomic orbitals. Combinations are only two, addition or subtraction. So, additive effect is observed when the waves are increased, all the crest and troughs coincide with each other. And due to subtractive effect, when they are out of phase, they form antibond particles. Suppose there are two atoms, A and B, and wave functions have amplitude psi and psi b. When they form bonding orbital, then psi b is equal to phi b is equal to psi b. An antibody minus due to subtractive you get antibody. A b stands for antibody. And we know that they have no physical significance. So let us take up the scale. Then it becomes psi a square plus psi b, so 2 psi a psi b, and psi a square plus f minus 2 psi b. The difference between body and antibody comes out to be 4 psi a psi b. And bonding orbital leads to stability, and hence they are at lower energy, and antibody are at higher energy. The energy difference between 2 is 4 psi a psi b. Carries A of stand for atomic orbital, A of stand for carries molecular orbital. So, carries psi a square plus psi b square. So, when they form bonding orbital, they are stabilized by 2 psi a psi b. When they form antibonding, they are destabilized by 2 psi a psi b. And the difference comes out to be 4 psi a psi b. Wallace Pond theory considers electron density high concentration in between the nuclei, while microorbital theory considers electron density around the nuclei. In Wallace Pond theory, any pure shell can participate in sigma bond. In Amo theory, in addition to s orbital, only pz orbital is involved in sigma bond formation. And z axis is the internuclear axis. So, the friendship, some handshakes here. X, Y, and Z. So, it's just say z axis is the internuclear axis. So, ये comparison करके दिखाया इस point पर कि Wallace Pond theory और molecular orbital theory आपको दो अंडे का omelette बनाना है. तो एक तो यह है कि फ्राई पैन में एक अंडा तोड़िए, फिर कुछ गैप पे दूसरा अंडा तोड़ दीजिए. तो व्हाइट पोस्ट दो ज्यादा पोस्ट अलग रहेंगे और कुछ व्हाइट पोस्ट एक दूसरे को अक्लिप्स कर रहे हैं. तो ये जो हाइड्रोजन का मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल बना, ये किसके हिसाब से बना? वैलेंस बॉन्ड थ्योरी के हिसाब से बना, जो कि हम पहले पढ़ चुके. लेकिन मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी में वही तो अंडे का ऑर्बिटल बना, अंडे को ऐसे टकरा दीजिए तो ज्यादा पोस्ट मिडल में रहेगा और व्हाइट पोस्ट ईस्टर्न से रहेगा. तो इस वजह से लिखते हैं एमओ थ्योरी में अराउंड द न्यूक्लियर. बॉन्डिंग ऑर्बिटल में तो वही रिप्रेजेंटेशन जो वैलेंस बॉन्ड थ्योरी में है, सिग्मा एंड पाई नोटेशन देखते हैं. लेकिन एंटीबॉडी वैलेंस बॉन्ड थ्योरी तो है नहीं, लेकिन यहाँ पे है तो क्या ओनली यूजर्स साइन के ऊपर हम स्टार्ट. Bonding orbital assists the formation of the stability material. Stability material that they assist the formation of bond, and anti-bonding orbital assists the dissociation of bond.
since Z X is the intermediary axis, therefore Z will combine with PZ. It cannot combine with PX. Why? PZ and PX, they are perpendicular to each other. PZ and PY, they are perpendicular to each other. So PZ will never combine with PX or PY. Similarly, PX will never combine with PY and PZ. PY will combine with PY. PX will combine with PX. PZ will combine with PZ. ऐसी कोई रिस्ट्रिक्शन मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी में नहीं। व्हाइल राइटिंग द मॉलिक्यूलर कॉन्फिगरेशन ऑल द रूल्स फॉर एन एटम्स आर फॉलोड वही पाउलो प्रिंसिपल वही पाउले सकतोसिन प्रिंसिपल वही अनस्टोल वो सब फॉलो करते हैं पर्सन क्या डिफरेंस आता है वहाँ पे पी एक्स पी वाई फीचर्ड में कट्टा हंस लगता है यहाँ पे हंस लगेगा पी वाई फीचर्ड में नॉट विद पी एक्स पी एक्स पी वाई में हंस लगेगा पी एक्स पी वाई में हंस लगेगा पी जेड में हंस नहीं लगेगा क्यों पी जेड की तो नाची डिफरेंट है क्यों पी जेड तो सिग्मा बोन बना रहा है अगर पी जेड सिग्मा बोन बना रहा है तो पी एक्स पी वाई क्या बनाएंगे पाई बोन तो इसलिए उनके नाते डिफरेंट हो तो ये अगला हम देखते हैं ये तो इसका पी एक्स एंड पी वाई दे आर इन डिटरमिनेट पोजिशन हम स्कूल हम इसकी इसमें लगाएंगे और डिटरमिनेट पी एक्स पी वाई के केस में हंस हो तो आगे एक टोटल इलेक्ट्रॉन्स आर लेस है 14 तो इलेक्ट्रॉन को किस ऑर्डर में फिल अप करना है पहले सिग्मा वैलेंस फिर सिग्मा स्टार 1s फिर सिग्मा 2s सिग्मा स्टार 2s पाई 2px पाई 2py सिग्मा 2px आगे लिखने की जरूरत तो यहीं पे 14 हो रहे हैं क्योंकि मैक्सिमम कितने दे सकते हैं 2 2 4 6 8 10 12 14 पर इन द टोटल इलेक्ट्रॉन्स आर या लेस देन ऑफ द पार्टिकल्स इफ द टोटल इलेक्ट्रॉन्स आर मोर देन 14 तो क्या इफेक्ट्स आया ये पीजेड जो बाहर बाद में आया था होता है यहाँ पे हंस हो जाएगा एक एक इलेक्ट्रॉन देने के बाद फिर करेंगे देन दिस वन लास्ट में लिखा है तो इस ढंग से हम इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन मॉलिक्यूल्स का लिख सकते हैं जिसको मॉलिक्यूलर कॉन्फिगरेशन कहते हैं और यहीं से बॉन्ड ऑर्डर आ जाएगा एन पी माइनस एन ए बाई टू Np is the number of bonding electrons. Na क्या है? Anti-bonding electrons divided by 2. तो कैसे पता चलेगा? Greater the bond order, greater the bond order, understood as shorter will be the bond length. अगर bond length छोटी हो तो bond energy ज्यादा होगी. Bond energy ज्यादा होगी तो bond को तोड़ना मुश्किल होगा. Means high stability होगी. तो वहाँ से अब इतनी सारी information हमें मिल रही है bond order से. लेकिन In two cases, on comparison, bond order is same. In case, bond order is same, then the molecule or molecular ion have lesser number of anti-bonding electrons has shorter bond length stability.
से सिचुएशन भी आ सकते हैं, बहुत ज्यादा ये रहो बॉन्डिंग और एंटीबॉडी रखना सेम हो जाए, देन मॉलिक्यूल और मॉलिक्यूलर आयन डस नॉट एग्जिस्ट। तो काफी बॉन्ड आउट जीरो होता है, बॉन्ड आउट जीरो मतलब बॉन्ड है ही, तो उसके सब मालिक्यूल या मालिक्यूल आयन जो है वो एग्जिस्ट नहीं करेगा। इफ द मालिक्यूल कंटेन्स हाफ एयर ऑर्बिटल्स, देन इट इज पैरामैग्नेटिक, बट इन द एब्सेंस ऑफ it is magnetic, it is, और ये उनके अंदर भी हमने यही किया था, उनके अंदर भी हमने यही किया था। तो एक दो केस लेते हैं, बाकी हम नेक्स्ट टाइम लेंगे और क्लैरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से कैसे। एक्चुअली मेड अप ऑफ टू हाइड्रोजन, तो टोटल इलेक्ट्रॉन कितने होंगे, टू लेस देन 14, इसके हिसाब से चलेंगे। तो कॉन्फिगरेशन क्या बना, सिग्मा माइनस टू, तो बॉन्ड ऑर्डर क्या होगा, बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन माइनस जीरो, एंटीबॉडी तो है कम्स ऑफ टू वन, सिंगल बॉन्ड होगा और डाया मैग्नेटिक होगा। डाया मैग्नेटिक क्यों है, क्योंकि आपको डर नहीं मिला, लेकिन अगर एच टू पॉजिटिव हो तो आप कितने हो गए, टू माइनस वन इज इक्वल टू वन इलेक्ट्रॉन। तो क्या कॉन्फिगरेशन होगा, सिग्मा माइनस वन, बॉन्ड ऑर्डर क्या होगा, 1 माइनस 0 बाय 2 0.5, और नेचर कैसी होगी, डायमैग्नेटिक। डायमैग्नेटिक होगा अगर कुछ को नेगेटिव हो तो टोटल इलेक्ट्रॉन कितने हो जाएगा, 2 प्लस 1 नेगेटिव है 3 इलेक्ट्रॉन, अभी 14 से कम। तो यहां पे क्या बनेगा, सिग्मा 1s2 सिग्मा स्टार 1s1, 2 इलेक्ट्रॉन चले गए, इसमें एक बचा है तो इसमें चला गया। बॉन्ड ऑर्डर कितना हुआ, ऑर्डर हुआ 2 माइनस 1 बाय 2 0.5 पैरामैग्नेटिक। और ये क्वेश्चन तो बहुत सब पहले बोर्ड में आया है, एच टू पॉजिटिव एच टू नेगेटिव बोथ हैव सेम मैग्नेटिक बिहेवियर एंड सेम बॉन्ड ऑर्डर,
then what are the differences between two? What are the differences between two words? तो कहते हैं ये बात तो ठीक है, ये तो क्या सेम तो हमारा है, मॉडल भी सेम आ रहा है, वो भी कह रहे हैं मॉडल हमारा सेम आ रहा है, पैरामेट्रिक है, डिफरेंस क्या होगा? डिफरेंस मिल जाएंगे, थोड़ा कॉशियसली देखना पड़ेगा। पैरामेट्रिक तो हमें पता चाहिए क्योंकि दोनों में हाफ होता है। दिस कंटेन्स एंटी बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन बट देयर इज एब्सेंस ऑफ एंटी बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन। It means in this case the bond length is shorter than this one. क्योंकि अगर anti bonding electrons ज्यादा होंगे, lesser anti bonding pairs shorter electrons. तो इसमें तो है ही, इसकी bond length short होगी. Bond length short होगी तो ज्यादा stable होगा. High bond energy होगी किस तरह, तो हमें तो चार difference मिल गए. ऐसे ही हमें इंक्रीजिंग ऑर्डर ऑफ बॉन्ड लेंथ लिखना होगा। जितने बॉन्ड ऑर्डर छोटा होता जाएगा बॉन्ड लेंथ बढ़ती जाएगी। तो अगर मुझे बॉन्ड लेंथ ऑर्डर लिखना है तो सबसे ज्यादा बॉन्ड लेंथ किसकी होगी इसकी, क्योंकि दिस असिस्ट द डिसोसिएशन ऑफ बॉन्ड, इन दोनों की बॉन्ड लेंथ बड़ी होगी इस्तेमाल होगा। अब इसमें इसके बड़े होगी एच टू नेगेटिव, क्यों एंटी बॉन्ड इलेक्ट्रॉन, तो H2 negative has higher bond length than H2 positive than H1. और अगर bond energy और thermal stability की बात करें तो सबसे ज्यादा थर्मल स्टेबिलिटी एच टू देन एच टू पॉजिटिव देन एच टू नेगेटिव। ये कौन सा ऑर्डर लिखा है? डिक्रीजिंग ऑर्डर। इंक्रीजिंग ऑर्डर होते हैं पहले साइन उल्टे हो जाते हैं। ऐसे ही कभी कहते हैं व्हाई एच पी टू डज नॉट एग्जिस्ट, भाई एच पी टू क्यों नहीं एग्जिस्ट करता? On the basis of our theory, that's the Pauli theory में हमें पता चल रहा है, valence shell complete है, half-filled orbitals नहीं है, ये पहली वाली approach थी। अगर हमें compel कर दे Amor theory के बीच में, H2 does not exist, तो कैसे लिखेंगे? तो total electron कितने हो गए? 4। तो पहले calculation sigma minus 2, sigma star minus 2, तो bond order कितना हुआ? 2 minus 2 total 2 0, so does not bond order 0 means no bond। तो अगर HCH के बीच में बॉन्ड ही नहीं है किसी तरह का तो मॉलिक्यूल कैसे एग्जिस्ट कर सकता है? हम इसके बारे में इस ढंग से जस्टिफाई किया। तो ऐसे ही अगर मैं C2 देखूं तो क्या आएगा? टोटल इलेक्ट्रॉन हो गए तो अभी लेस देन 14 है, सिग्मा 1s2, सिग्मा स्टार 1s2, सिग्मा 2s2, सिग्मा स्टार 2s2, पाई 2p x1 2 पाई 2p y2। और कभी कभी बुक में इसकी जगह के के या के के स्टार लिख देगा, कोई गलत नहीं है। क्यों? ये के के शब्द के शब्द तो नहीं, इसके जगह बुक में लिख देता था या एग्जाम में लिख दिया जाए और आपको बताए गए कितने इलेक्ट्रॉन होंगे बता सकते हो। तो बॉन्ड ऑर्डर क्या होगा इस केस में? बॉन्ड इलेक्ट्रॉन 2 4 6 10 8
और माइनस फोर, जहां से पता एट एंड फोर ट्वेल्व, इसको हाफ एंड ट्वेल्व का कॉन्फिगरेशन लिखा हुआ बाई टू फोर बाई टू वन डॉट इज टू। कभी कह सकता है व्हाट इज द इफेक्ट ऑन बॉन्ड ऑर्डर व्हेन सी टू चेंजेस टू सी टू पॉजिटिव। तो क्या किया इसने, एक इलेक्ट्रॉन लूज किया, तो क्या कॉन्फिगरेशन बन जाएगा इस केस में सी टू पॉजिटिव का, सिग्मा माइनस टू सिग्मा स्टार माइनस टू सिग्मा टू एस टू सिग्मा स्टार टू एस टू पाई टू पी एक्स टू पाई टू पी पाई वन एंड बॉन्ड ऑर्डर सेवन माइनस फोर बाई टू दैट इज थ्री बाई टू वन पॉइंट फाइव। तो अगर बॉन्ड ऑर्डर करें तो बॉन्ड ऑर्डर डिक्रीज हो गया, bond order decreases, thermostability decreases, bond length कहीं क्या होगी इंक्रीज हो जाएगी एंड मैग्नेटिक बिहेवियर के इट बिकम्स पैर कुछ भी क्वेश्चन कहें तो हम बता सकते हैं क्या मैग्नेटिक। तो आप रही बात अगर मोर देन 14 तो क्या करें, O2 16 हो गए मोर देन 14। अब इसके हिसाब से चलना सिग्मा माइनस टू सिग्मा स्टार माइनस टू सिग्मा टू एस टू सिग्मा स्टार टू एस टू सिग्मा टू पी जेड टू पाई टू पी एक्स टू पाई टू पी वाई टू जहां तक हो गए टू फोर सिक्स एट टू फोर सिक्स एट टेन एंड फोर्टीन। आप किसमें जाना है इसमें जाना है तो ट्वेल्थ हो गया तो पाई स्टार टू पी एक्स वन पाई स्टार क्यों आप आंसर बोलोगे क्योंकि इनकी एनर्जी सेम है। एक इलेक्ट्रॉन देने के बाद अगर O2 1 नेगेटिव होता तो फिर एक इलेक्ट्रॉन आगे चला जाता फिर पाई टू पी एक्स टू ऐसा चलता। तो किसी भी थ्योरी से पता नहीं चल रहा था कि ऑक्सीजन पैरामैग्नेटिक है एक्चुअल में, अब इस अनुभव थोड़ी सा पता चल गया ऑक्सीजन इज पैरामैग्नेटिक ड्यू टू प्रेजेंस ऑफ अनपेड इलेक्ट्रॉन्स। फॉर बॉन्ड ऑर्डर तो सभी थ्योरी ने ठीक बताया था, ये इसमें भी एक निकले पहले बॉन्ड इलेक्ट्रॉन देखते हैं टू फोर सिक्स एट टेन, अब एंटी बॉन्डिंग टू फोर फाइव सिक्स टेन सिक्स सिक्सटीन का है फाइव टू फोर फाइव टू आपने इस ढंग से मॉलिक्यूलर कॉन्फिगरेशन लिखे हैं बुक में बहुत सारे प्रैक्टिस पर्पसेस के लिए दे रखे हैं उनकी प्रैक्टिस करेंगे चाहे बी टू है चाहे एन टू है एन टू पॉजिटिव है F2 है O2 नेगेटिव है O2 को नेगेटिव है
सीओ है, सीओ का वही रहेगा जो एन टू फोर है, क्यों? सिक्स प्लस एट फोर्टी, सेवन प्लस सेवन फोर्टी, वही रहेगा। ऐसे सी एम नेगेटिव, इनको हम क्या बोलते हैं, आइसोस्टर। देता हूं आइसो स्टर विद नाइट्रोजन, आइसो स्टर क्या बोलते हैं, विच है सेम नंबर एटम एंड सेम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, टू एटम टू एटम टू एटम, इलेक्ट्रॉन्स में कोटिंग कोटिंग, तो इन सभी का कॉन्फिगरेशन सेम सेम और नॉट सिमिलर सारे चीजें। तो आप इसके बुक से भी प्रैक्टिस करें थे, सीटू नेगेटिव सी, इस ढंग से आप कर सकते हैं। और फिर मैं नेक्स्ट टाइम शेप्स ऑफ मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल डायग्राम एंड लार्जी लेवल डायग्राम ऑन द बेसिस ऑफ हार्मोन थ्योरी करूँगा। तो इसके अच्छे प्रैक्टिस करेंगे, और अगर आपको अच्छा लगेगा तो शेयर भी करेंगे, लाइक।